Stephen Farrow to read a poem or two from his book for us. First of all, the theme of the day is celebration, and the poem which I am going to read is not on this note, thank you. And I am really sorry for that. But when asked to read some poem of mine, I would like to read this because this poem is very close to my heart. I wrote this during the riot in Ranchi. I went out for my tuition classes and I saw the bloodbath that was going around there. When I came back, I wrote this poem. Unfortunately, there is no mention of riot in this poem, but... राष्ट्रगान जहाँ प्यार करने के लिए दिल होने से ज्यादा गुंडा होना जरूरी है, जहाँ तर्क के शब्द का इस्तेमाल केवल अर्थी ले जाने पर किया जाता है, जहाँ का राष्ट्रीय पशु कीचड़ में रहता है और राष्ट्रीय कोष भी कीचड़ नहीं बहता है, जहाँ के डॉक्टर थर्मामीटर पढ़ना नहीं जानते और उससे अपने बच्चों को नहीं पहचानते, जहाँ का हर चोर प्रधानमंत्री बनना चाहता है और हर नेता अभिनेता और हर अभिनेता नेता, जहाँ की आजादी का जश्न ढोल ताशों से मनाया जाता है और अगले रोज बटन में धक्का तिरंगा पाया जाता है, जहाँ टीवी रेडियो फ्रिज रिश्ते तय करते हैं और लड़की के हाथ की लकीरों को फाड़ कर उसमें खून की मेहंदी रखी जाती है, जहाँ के कर्कश निर्दोषों के खून से रंग दिए जाते हैं तीर पाए के लिए, जहाँ के श्रेष्ठ अस्पताल में मरीज मर जाता है क्योंकि उसे रक्तदान करने वाला सुई से डर जाता है, जहाँ के मजदूर भूखे पेट मर जाते हैं और उसके मालिक के कुत्ते बिस्कुट खाने से मुकर जाते हैं, जहाँ के मध्यम वर्ग के लोग साले मरते ना जीते हैं खूंटे पर अपनी इज्जत और काम अपना ही खून पीते हैं, जहाँ का बेटा प्यार में औंधे मुंह इस कदर गड़ जाता है माता पिता के सपनों से खेल काट का कर जाते हैं, जहाँ लड़की के जन्म पर शोक गीत गाई जाती है फिर उसके मौत पर गरीबों में कचौड़ी खिलाई जाती है, जहाँ मिट्टी के कीड़े मिट्टी खाकर मिट्टी उगलते हैं फिर उसी मिट्टी पर छाती के बल चलते हैं, जहाँ कागज पर क्षणों में पत्थर उगाए जाते हैं और उसी कागज में आने नहीं में गरीबों में चीजें बिछाने बटवाते हैं, जहाँ चीज की भाषा छिछोरी हो गई है, लेटेस्ट फैशन गाड़ियों का है तो नपुन तक किंतु तब से समाज में कुछ कुत्तों के बीच गिरा कुत्ता फिर भी चीखता है, घिन होती है सोचते हुए कि छुटकर मैंने कभी गाया था सारे जहां से अच्छा।